जय जन पे स्मृति मत यूट्यूब चैनल को आपण को वेलकम करुच्ची पे आज क्लास आम रेलवे एनटीपीसी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैथ क्वेश्चन डिस्कसन करवा जोड़ा कि तुम 14 जनवरी 2021 फास्ट शिफ्ट एटा ठीक अच्छे पूरा 30टा क्वेश्चन अच्छी 30टा को मैथ क्वेश्चन डिटेल्स एनालाइज करवा समस्त देखी नियो जहाँ तो तुम जापर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कौन सब केमती आसूँ कौ चैप्टर क्वेश्चन आसूँ डिटेल्स तुम आइडिया आसीज ठीक अच्छे देखी ना 30टा क्वेश्चन अच्छी कौन बढ़ाऊँ क्वेश्चन सब देख पे तुम यदि ऑफलाइन क्लास करने चाहो खोर्धा जटनी में आमर अच्छी पिरामिड क्लास तुम से तुम जॉइन कर बहुत ही बढ़िया प्राइस बहुत कम अच्छी तुम ये नंबर तल दुटा दिखाई देख ये कॉल कर और डिटेल्स बुझ नहीं पार देखा क्वेश्चन कौन अच्छी हरीश एंड विमल कैन कंप्लीट टास्क इन 20 days दे वर्क इट फॉर 15 days एंड देन विमल लेफ्ट मिसिकी 15 दिन काम कले विमल लेफ्ट हो गला द रिमेनिंग वर्क वाज डन बाय हरीश एलोन इन 10 days हरीश एलोन कैन कंप्लीट द एंटायर टास्क इन ताल देख अच्छा कि आम दिजन अच्छा हरीश और विमल मिसिकी टोटाल काम 20 दिन करेंगे मिसिक 20 दिन करेंगे से मिसिक 15 दिन कम कर रिमेनिंग कम को हरीश 10 दिन कर हरीश टोटाल कम के दिन कर आमर क्वेश्चन अच्छी ताल देख आम जब एलसीएम नवा हरीश और विमल मिसिक 20 दिन गोटे कम करेंगे से के दिन कम कर 15 दिन कम कर हरीश और विमल इन 15 days 15 days केते काम करथिबे 15 days मान काम करथिबे 15/20 टोटल काम 20 दिन करेंगे ना तो 15 दिन में 15/20 काम से करेंगे 5 काटले 3 5 को 4 5 को 20 है ताले 3/4 काम से कंप्लीट कर देछन 15 दिन में रिमेनिंग वर्क आउ केते रहिला 15 दिन में 3/4 काम कंप्लीट रिमेनिंग रहिला 1 रु 3/4 माइनस कले रहबो 1/4 रिमेनिंग 1/4 काम अच्छी से 1/4 काम को हरीश कर 10 days रे कारण 15 दिन पर विमल पलि 10 दिन कर हरीश एति काम जदि 10 दिन रे कला पूरा काम के दिन कर पूरा काम कर 10 × 4/1 40 दिन ऑप्शन ए क्लियर समझ कर ठीक अच्छे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 2 नंबर कौन अच्छी एटा देछि देन वैल्यू ऑफ एन पचास ताल देख 729 कौन 9 क्यू तुम जान 729 9 क्यू 729 9 को आम लिखे 3 स्क्वायर 9 तार क्यू 729 ताल यहाँ 3 to the power 6 है तो पावर मल्टीप्लाई हो मल्टीप्लाई हो 3 to the power 6 एपटे अच्छी क्यूब रूट ऑफ 3n 3 to the power n क्यूब रूट काटले से 1/2 मल्टीप्लाई हो 3 to the power n/2 इज इक्वल टू 3 to the power 6 3 3 कटिगला n/2 इज इक्वल टू 6 ताल n के हम 2 सेपटे मल्टीप्लाई हम हो 12 ऑप्शन सी जानिला नेक्स्ट देखिबा x² y² प्लस 1/x² y² इज 83 ताल xy माइनस 1/xy केते हम देख आम कौन करवा यार स्क्वायर करवा और जब स्क्वायर करवा कौन आसो a माइनस बी होल स्क्वायर कौन फर्मूला a² प्लस b² माइनस 2ab ताल ये आसीज a² प्लस b² माइनस 2ab माइनस 2 इंटू a अच्छी xy इंटू b अच्छी 1/xy एटा कटिज है तो ये एटा दे दी टोटाल 83 बेली एटा 83 ताले एटा हम जगह पकेबे 83 माइनस एटा कटिगला केतरा 2 83 माइनस 2 81 81 है तो एटा केते हला 81 xy माइनस 1/xy स्क्वायर हला 81 एटा आसला xy माइनस 1/xy रो स्क्वायर है 81 आमको xy माइनस 1/xy पचासी ताल xy माइनस 1/xy हम 81 रूट ओवर हम 9 ऑप्शन बी ठीक अच्छे नेक्स्ट क्वेश्चन द रेशियो ऑफ द नंबर ऑफ फीमेल टू दैट ऑफ मेल एम्प्लॉय इन ए स्मॉल कंपनी इज 2:3 if the number of male employee in the company is 90 then the total number of employee working in the company है तो क्वेश्चन देछि कोन
फीमेल और मेल रेशियो 2:3, फीमेल मेल रेशियो 2:3 देछि आउ मेल दे 30 जन 90 जन हेतु मेल दे टोटल 90 ताले एटा मेल एटा 90 थ्रीटा जब 90 है टोटाल पचार टोटाल केते मेल फीमेल मिसिकी 5 यूनिट हो तो 5टा केते हम 3टा 90 माने केते 30 टाइम्स एटा भी 30 मल्टीप्लाई कले 150 ऑप्शन ए ठीक अच्छे टोटाल एम्प्लॉय पचार क्वेश्चन रे ऑप्शन ए डॉट क्वेश्चन किछि नाही इधरे इफ द एरिया ऑफ ए सर्कल इज 154 सेंटीमीटर स्क्वायर देन सर्कमफरेंस ऑफ द सर्कल एरिया दे 154 सर्कमफरेंस केता एरिया फार्मूला को सर्कल रो एरिया हला पाई आर स्क्वायर इज इक्वल टू 154 देछि ताले आर केते आसीबो पाई हला 22/7 इंटू आर स्क्वायर इज इक्वल टू 154 आर स्क्वायर है 154 इंटू 7/22 केता हम 22 आर स्क्वायर है 49 आर है ताले 7 आर 7 है सर्कमफरेंस 50 सर्कमफरेंस है 2 पाई आर केता हम 2 इंटू पाई है 22/7 आर बाहर आमर 7 कटिगला 44 ऑप्शन बी ठीक अच्छे नेक्स्ट ए बिजनेसमैन परचेज 20 आर्टिकल व्हिच कॉस्ट इज इक्वल टू द सेलिंग प्राइस ऑफ 15 आर्टिकल द प्रॉफिट और लॉस परसेंटेज ऑफ द बिजनेस इज ताल देछि 20 आर्टिकल कॉस्ट प्राइस 15 आर्टिकल सेलिंग प्राइस सहित समान ए देछि क्वेश्चन ताले हमर हबो सीपी ऑफ 20 आर्टिकल इक्वल टू एसपी ऑफ 15 आर्टिकल एया देछि क्वेश्चन रे ताले हमर सीपी और एसपी रेशियो केते बारिबो सीपी एसपी रेशियो 15-20 हो 15-20 काटिले 3-4 ताले कॉस्ट प्राइस 3 हेले सेलिंग प्राइस है 4 प्रॉफिट केते हला 1 प्रॉफिट 1 प्रॉफिट परसेंटेज केते 1/3 इंटू 100 प्रॉफिट परसेंटेज कॉस्ट प्राइस ऊपर बाहर से 1/3 कले इंटू 100 33.33 प्रॉफिट ऑप्शन ए बुझी हो समझर ठीक अच्छे नेक्स्ट क्वेश्चन देखा ए मैंगो कीप्ड इन ए बॉक्स कीप्ड इन ए बास्केट double every in 1 minute if the basket get completely filled by the mango in 30 minutes then in how many minute half of the basket was filled ताले every minute से डबल हो जाउची every minute से डबल हो जाउची 30 मिनिट रे सेटा फुल अछि 30 मिनिट टोटल फुल हो ताले हाफ केते मिनिट थिला ताले ता प्रीवियस तर हाफ मिनिट हाफ थिबो ता माने 29 मिनिट रे सेटा हाफ थिबो बुझिलटी 29 मिनिट रे हाफ हिच ताले 30 मिनिट तार डबल हो हाफ डबल फुल हो गला फुल हो 30 मिनिट रे ताले गोटे मिनिट पूर्व थी गोटे मिनिट पूर्व हाफ थी 29 मिनिट 29 मिनिट ठीक अच्छे जान पाल नेक्स्ट देखिए किसी ना क्वेश्चन रे वैल्यू ऑफ एति चल देख कौन से ए देखो पिला माने ए प्लस बी एटा ए माइनस बी अच्छी एटा ए प्लस बी अच्छी एटा ए माइनस बी अच्छी ताले केते ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी फॉर्मूला कौन ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी फॉर्मूला ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी इक्वल ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर ताले ए स्क्वायर कल केते हम 3√2 रो स्क्वायर 3 3 9 2 18 हम माइनस बी स्क्वायर केते बी स्क्वायर 2 2 4 एति हेला ताले केते एटा हला 14 ऑफ अच्छी मल्टीप्लाई करबा 13 प्लस 15 एति की काम 13 को 52 2 दिन हला 5 13 के 13 5 18 182 माइनस प्लस 15 197 ऑप्शन बी जान था नेक्स्ट देखा in a school 60% of the student pass in examination if the number of failure candidates is 240 then the number of candidate
दैट हैव पास ताले 60% स्टूडेंट पास होती फेल होती 240 जन ताले केते जन पास ए पचार देख जो फेल हेले 240 जन क्वेश्चन कहीदे 60% स्टूडेंट पास होती माने 40% फेल हेले 40% ताले फेल हेले ताले 40% है 240 जन कही ना फेल होती 240 जन फेल कैंडिडेट 240 ताले 40% 240 पास कैंडिडेट पचार पास केते 60 होती 60टा केते हम पास है पास एटा केते हम देख 4 16 6 टाइम्स एटा 6 टाइम्स मल्टीप्लाई कले हो 600 को 36 360 जन पास ऑप्शन सी ऑप्शन सी there is a carpet of length 25 by 2 meter how many small pieces of carpet each of length 4.5 meter can be cut out of it ताल गोटे एतिकी मीटर कार्पेट अच्छी लंबाटे से 4.5 रो काटिबा ताले केते पीस बाहर कौन कर डिवाइड कले जमा पड़ डिवाइड करा 25 by 2 देख एटा काटले केते हम 4 को काटले एटा 5 1 by 2 काटले भी 5 ताले एटा 5 हम ऑप्शन डी बुझिबला तो 5 ऑप्शन डी ना पूरा तुम सॉल्व कर पारे एटा केते हला 20 दूनी 40 5 45 by 2 डिवाइड बाई 9 by 2 2 2 कटिगला 9 काटले 5 पीस बाहर ऑप्शन डी if the ratio between the two number is 3:5 and their LCM 120 then the number are दीटा नंबर रेशियो 3:5 रे अच्छी ताकर LCM 120 जदि हम नंबर दीटा केते हम देख 3:5 LCM 120 ताल LCM केते हम 5 3 15 15 यूनिट हम LCM 15 यूनिट हम LCM 120 3 5 LCM केते 15 हम ना तो आम से नेले 15 यूनिट जदि 120 है 1 यूनिट केते हम 15 टा 120 1 यूनिट जब 8 है आमर नंबर दीटा पचार नंबर अच्छी गोटे 3 गोटे 5 गोटे ताले 3 यूनिट हम 8 3 24 5 यूनिट हम 8 5 40 24 40 आंसर ऑप्शन बी ऑप्शन बी नेक्स्ट क्वेश्चन रहा कौन नेक्स्ट देख व्हेन ए स्मॉलर नंबर डिवाइड ए लार्ज नंबर वी गेट ए क्वेश्चन ऑफ 6 and the remainder of 5 find the smaller number if the difference between the two number 1540 दीटा नंबर डिफरेंस 1540 अच्छी जदि डिवाइड करवा क्वेश्चन रे 6 आसीबो आ रिमाइंडर 5 आसीबो क्वेश्चन 6 रिमाइंडर 5 ताले डिफरेंस देछि क्वेश्चन रे कोन 1540 ताले देखिबा लार्जर नंबर माइनस स्मॉलर नंबर हबो केते 1540 हेले तो व्हेन ए स्मॉलर नंबर डिवाइड ए लार्जर नंबर जदि लार्जर नंबर को डिवाइड करवा स्मॉलर नंबर द्वारा ताले हमर आसीबो केते क्वेश्चन आसीबो 6 आउ रिमाइंडर आसीबो 5 ओके तो ताले हम एथरु जानिले हमर लार्जर नंबर केते हबो लार्जर नंबर हबो ए दिरा मल्टीप्लाई की 5 प्लस करबो ताले 6s प्लस 5 ओके तो एटा लार्जर नंबर एथरु जदि हम बाहर करबा लार्जर नंबर केते हबो लार्जर नंबर हम 1540 प्लस एस हम 1540 प्लस एस लार्जर नंबर एटी आसला 6s प्लस 5 ताल दीटा को समान ना ताले इक्वेशन सॉल्व करबा 1540 प्लस एस इज इक्वल टू 6s प्लस 5 ओके तो एस सेपटू गले माइनस हो केते हम 5s हो गला इज इक्वल टू 5 सेपटू गले माइनस हो 1540 एटा 1540 5 सेपटू गले माइनस हो 1535 ताले एस केते हला 5 काटले 5 3 की 15 5 7 35 307 एस वाला 307 माने स्मॉलर नंबर 307 वाला हमर से स्मॉलर नंबर भी पचाची फाइंड द स्मॉलर नंबर 307 ऑप्शन डी बुझिबा जे पिला माने बुझिबा जदी लाइक कमेंट एतमे करनियो वैल्यू ऑफ sin 23 डिग्री बाय cos 67 डिग्री प्लस cos 71 डिग्री बाय sin 19 डिग्री केता हबो
देख ताले आम कौन करवा sin 23 को आम लिखा sin 90 माइनस 67 लिखिपर 90 माइनस 67 इक्वल 23 आसो किसी असुविधा ना डिवाइड बाई cos 67 डिग्री दुईटा चेंज करवानी सदा गोटे चेंज कर यहाँ को लिखा सेमती cos 90 माइनस 19 डिग्री 90 19 माइनस cos 71 आसो यहाँ को लिखा sin 19 डिग्री गोटे को चेंज कर sin 90 माइनस थीटा केते हम cos थीटा sin 90 माइनस थीटा इज इक्वल टू cos थीटा ओके तो ताले एटा लिखि परबा sin 90 माइनस 67 को एटा हे जिवो cos थीटा माने cos 67 डिग्री तळे से cos 67 डिग्री अछि प्लस एटा सेमती cos 90 माइनस थीटा हे जिवो sin थीटा sin 19 डिग्री डिवाइड बाई sin 19 डिग्री है तो कटिगला एटा हला 1 एटा कटिगला एटा हला 1 प्लस 1 2 ऑप्शन सी आंसर ऑप्शन सी ओके तो बुझिपाच ठीक अच्छे तो किपर लगुच कमेंट निश्चय जन पिला माने द डिफरेंस बिटवीन द सिंपल इंटरेस्ट एंड कंपाउंड इंटरेस्ट ऑफ ₹5000 एट 10% पर annum फॉर 3 years इज 5000 उपर 10% रे 3 वर्षर सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट डिफरेंस केता हम दुईटा मेथड आप कहि देख फॉर 3 years डायरेक्ट फॉर्मूला अच्छी गोटे फॉर 3 years है तो डिफरेंस फॉर 3 years सम इज इक्वल टू सम माने प्रिंसिपल इज इक्वल डी इंटू 100 क्यू बाय आर स्क्वायर इंटू आर प्लस 300 एटा 3 वर्षर सिंपल कंपाउंड इंटरेस्ट डिफरेंस रिलेशन बिटवीन ए रहिबो सम दे दीज 5000 पकेबा डिफरेंस जना नहीं डी जगह डी रहिबो डी पचारची इंटू 100 क्यू 1 रे 2 2 2 6टा शून्य डिवाइड बाई आर स्क्वायर आर अच्छी 10% ताले 100 गला इंटू आर प्लस 300 केतला 310 ए कटाड़ी करवा 3टा शून्य कटिला 3टा शून्य कटिला 2टा शून्य कटिला 2टा शून्य कटिला 31 एपटे गले मल्टीप्लाई हो केतला 5 के 5 3 15 ये आउ शून्य थिला 6टा शून्य हम ना 2 2 4 5टा लगे 6टा शून्य कटिगला 31 इंटू 5 155 डी इक्वल 155 ऑप्शन ए करि आउ गए काम करि देख सेकेंड मेथड कौन कर एसआई आम टोटाल केते पाइबा 3 वर्ष रे 10% लेखा एसआई सब वर्ष सामान रहिबो ताल 10 3 30% आम इंटरेस्ट पाइबा सिंपल इंटरेस्ट पाइबा 30% प्रिंसिपल जहाँ था तार 30% आम इंटरेस्ट पाइबा सेमिति आम कंपाउंड इंटरेस्ट केते पाइबा सक्सेस भी इंक्रीज फॉर्मूला पकेबो x प्लस y प्लस xy बाई 100 10 10 10 3टा अच्छी 10 10 10 3टा अच्छी ये दुईटा को आम x प्लस y कले बाहर 21 बाहर 21 मुझे कहीदे 10 प्लस 10 प्लस xy 100 बाई 100 यहाँ 1 तो 21 रहा आउ गोटे छाड़ी आम 10 21 10 को लेकिन आम आउ थे सक्सेसिव इनक्रीज फॉर्मूला पकेबा 21 प्लस 10 प्लस 21 10 210 बाई 100 केते 21 10 31 2.1 33.1 ओके तो ताल देख तुम सिंपल इंटरेस्ट केते आसला सिंपल इंटरेस्ट आसला 30% कंपाउंड इंटरेस्ट आसबो 33.1% ताल आपको डिफरेंस केते आसला डिफरेंस आसला 3.1% डिफरेंस आसला 3.1% ताले प्रिंसिपल अच्छे केते 5000 3.1% आम बाहर करदे डिफरेंस बाहर जीवो 5000 3.1% ओके तो परसेंट बाय 2टा शून्य आउ पॉइंट पे गोटे शून्य लगिला 3टा शून्य कटिला 31 इंटू 5 155 ओके तो
दुईटा मेथड जो तुम कर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन द पेरीमीटर ऑफ टू सिमिलर ट्रायंगल PQR and XYZ are 48 cm and 24 cm respectively. If XY is equal to 12 cm then PQ केते देख सिमिलर ट्रायंगल रो करस्पोंडिंग साइड रेशियो सदा समान रहइबो बुझले पिला माने सिमिलर ट्रायंगल रो करस्पोंडिंग साइड रेशियो समान रहइबो PQR गोटे अछि और XYZ अछि करस्पोंडिंग साइड रेशियो समान कौन अच्छी पेरीमीटर देखिए 48 गोटे 24 गोटे PQR पेरीमीटर है 48 आर पेरीमीटर है 24 ताल पेरीमीटर जो रेशियो रहिबो करस्पोंडिंग साइड रेशियो मध्य सेही रेशियो रहिबो ताले XY अछि केते 12 ई क्वेश्चन रे XY अछि 12 आउ PQ केते हबो पेरीमीटर जो रेशियो रहिबो करस्पोंडिंग साइड रेशियो सेही रेशियो रहिबो बुझिपाल पेरीमीटर जो रेशियो रहिबो करस्पोंडिंग साइड रेशियो सेही रेशियो रहिबो ताले पेरीमीटर केते रेशियो अछि 24 दून 48 2:1 रेशियो अछि 2:1 रेशियो अछि ताले तार साइड मान को रेशियो मध्य 2:1 रेशियो रहिबो साइड मान को रेशियो मध्य 2:1 रेशियो रहिबो 1 हैला 12 ताले 2 केते हबो 24 2 हबो 24 ऑप्शन ए बुझिपाल एटा मु लिखि दउची perimeter of a triangle PQR by perimeter of a triangle XYZ is equal to corresponding side ratio माने PQ divided by PQ रे corresponding हम XY या रेशियो जा रेशियो से is equal to सेमती सेपटे PR सहित R केते XZ हम इज इक्वल टू QR डिवाइड बाय YZ है तो पेरीमीटर जो रेशियो साइड मानकर से रेशियो रहिबो पेरीमीटर केते एति जति रेशियो केते बुझला तो पेरीमीटर केते 2:1 एटा भी 2:1 रहबो 1 टा 12 एटा 24 ऑप्शन ए ट्रेन A running at a speed of 80 km/h crosses train B running at the speed of 70 km/h in the opposite direction दीटा ट्रेन जाउछन गोटे ए गोटे बी जने 80 रे जाउची जने 70 रे जाउची जे जने ऑपोजिट डायरेक्शन अछंती बोथ ट्रेन फिनिश क्रॉसिंग ईच अदर इन 30 सेकंड दी जन को 30 सेकंड रे क्रॉस करचंती इफ द लेंथ ऑफ द ट्रेन ए इज 30 मीटर ताले लेंथ ऑफ ट्रेन बी केते ए 50 क्वेश्चन रे ताले देख पिला माने एटा कोन अछि ऑपोजिट डायरेक्शन जाउछन ऑपोजिट डायरेक्शन रिलेटिव स्पीड कोन हबो रिलेटिव स्पीड कोन हबो को ऑपोजिट डायरेक्शन रिलेटिव स्पीड हमर प्लस हो जिवो ताले 80 प्लस 70 150 km/h रिलेटिव स्पीड 150 km/h टाइम दे दीची केते 30 सेकंड रे पास करचंती ताले हमर डिस्टेंस माने लेंथ डिस्टेंस केंद बारिबो डिस्टेंस बारिबो स्पीड इनटू टाइम ए बारिबो स्पीड इनटू टाइम स्पीड 150 km/h 150 एटा km/h सेटा सेकंड अछि ताला को मीटर पर सेकंड कन्वर्ट करे पड़िबो केते मल्टीप्लाई कले हिजिबो 5/18 मल्टीप्लाई कले मीटर पर सेकंड कन्वर्ट हिजिबो मु सेथरे मल्टीप्लाई कर देली 5/18 एटाला स्पीड टाइम अछि 30 इनटू 30 एटा हला टोटल लेंथ बारिबो काटिले केते हबो 6 3 के 18 6 5 30 3 कटि जिवो 3 5 15 तार केते 5 25 5 125 125 आउट 0 एति की मीटर ताले ट्रेन ए प्लस ट्रेन बी मिसी की 1250 मीटर ट्रेन ए प्लस ट्रेन बी मिसी की 1250 से थ्रू ए हला 300 मीटर ताले बी केता हबो माइनस कर दबा ताले हमर बी आसीबो 1250 माइनस 300 950 ओके तो 950 ऑप्शन बी ट्रेन बी हला 950 नेक्स्ट क्वेश्चन दिबा द कैपेसिटी ऑफ ए सिलिंड्रिकल टैंक इज 2376 मीटर क्यूब
कैपेसिटी माने तार वॉल्यूम। इफ द रेडियस ऑफ द टैंक 21 मीटर देन द डेप्थ ऑफ द टैंक माने हाइट पचाछि। ताले एटा सिलिंड्रिकल ट्यूब अछि, सिलिंड्रिकल टैंक अछि। ताले सिलिंडर वॉल्यूम फॉर्मूला कोन? सिलिंडर फॉर्मूला पाई आर स्क्वायर एच। पाई आर स्क्वायर एच है तार वॉल्यूम। ओके, तो वॉल्यूम दे दीजिए क्वेश्चन केते 2376। रेडियस दे दीजिए 21, आम हाइट बाहर करवा। पाई को नवा 22/7। रेडियस अच्छी 21, ताले 21 इंटू 21 इंटू हाइट 50, हाइट जगह एच रहा इज इक्वल 2376। ए को कटाकटी कर केते आसी देख 7 का 3 22 कटो यहाँ 22 के 22 एक वाला 17 होगा 176 22 को 22 अष्टा 108 3 कटो 3 3 की 9 300 को 18 3 काटे 3 7 21 3 काटे के 12 ताल एच आसला मोर 12/7 12/7 केते हम 7 के 7 1 पॉइंट आसीबो ऑप्शन ए 1.71। ठीक अच्छे, ऑप्शन ए 1.71 क्लियर समझ कर। समझ सब देख न पे जमा भी आउतर छाड़ी जाऊनी पूरा 30टा क्वेश्चन हम डिस्कशन करवा। द सम ऑफ टू नंबर इज 25, सम 25 एंड देयर डिफरेंस इज 15, डिफरेंस 15। ताले रेशियो ऑफ द नंबर ताले दीटा नंबर मिसेल होची a प्लस b हला देजी केते 25, डिफरेंस देची 15 ए देश तो ताले दीटा नंबर बाहर केते a बाहर मिसे की बाय 2 कर दबो 40/2 20 हबो। b बाहर फेड़ी की बाय 2 कर दबो 25 - 15 10/2 5 20 5 नंबर दीटा रेशियो पचाची 5 2 20 5 5 5 के 5 4:1 ऑप्शन बी 4:1 ऑप्शन बी। ए सब पिला तुम प्रीवियस क्वेश्चन मु मन किसी क्वेश्चन पकईनी तुम यहाँ जो देती से शिफ्ट फास्ट शिफ्ट। ठीक अच्छे 2021 क्वेश्चन x प्लस वाई 9 ताले x स्क्वायर प्लस 1/x स्क्वायर केते हम देख पिला माने जदि तुम x प्लस 1/x इज इक्वल टू a अच्छी मन कर ताले तुम x स्क्वायर प्लस 1/x स्क्वायर हम केते हम a स्क्वायर माइनस 2 a स्क्वायर माइनस 2 हम है तो ए हम a देजी केते 9 देजी ताले एटा केते हम 9 रो स्क्वायर माइनस 2 9 रो स्क्वायर माइनस 2 81 माइनस 2 79 ऑप्शन सी। ठीक अच्छे बुझे। नेक्स्ट देवा क्वेश्चन ताले द वैल्यू ऑफ एति ताले देख एटा कौन अच्छी a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर अच्छी डिवाइड बाय ए बी अच्छी क्वेश्चन देती तुमर a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर बाय ए प्लस बी ए देती 27 13 27 13 ए अच्छी ताले a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर फॉर्मूला कौन a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर a प्लस b इंटू a माइनस b a प्लस b इंटू a माइनस b डिवाइड बाय तले केते तले अच्छी a प्लस b ताले एटा कटिगला a प्लस b कटिगला इजुल केते आसला a माइनस b खाली रहला ताले a माइनस b नबा a केते 0.27 माइनस b केते 0.13 केतेला 14 0.14 ऑप्शन सी। ठीक है तो नेक्स्ट दिबा क्वेश्चन इफ tan थीटा प्लस cot थीटा इज इक्वल 5 देन वैल्यू ऑफ tan स्क्वायर थीटा प्लस cot स्क्वायर थीटा प्लस 2 tan स्क्वायर 60 केता हो ए दीज चल देख कौन करबा। हाँ बोथ साइड जब हम देख स्क्वायर करबा बोथ साइड हम स्क्वायर करबा tan थीटा प्लस cot थीटा स्क्वायर एपटे 5 स्क्वायर नबा ताले tan थीटा प्लस cot थीटा रे स्क्वायर कर केता हो a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस 2ab हो a प्लस b होल स्क्वायर ना a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस 2ab ताले एटा हला tan स्क्वायर थीटा
प्लस कॉट स्क्वायर थीटा प्लस 2ab 2 इंटू tan थीटा इंटू कॉट थीटा इजुगल के 5 स्क्वायर हो 25 ओके। तो आमको देख आउ के tan थीटा इंटू कॉट थीटा इजुगल 1 tan थीटा इंटू कॉट थीटा इजुगल 1 एटा है 1 ताले के 2 ताले सेपटू गले माइनस हो 2 ताले तुम बाहर tan स्क्वायर थीटा प्लस कॉट स्क्वायर थीटा केता हम 25 माइनस 2 23 आमको सी तो पचास ना tan स्क्वायर थीटा प्लस कॉट स्क्वायर थीटा पचास tan स्क्वायर थीटा प्लस कॉट स्क्वायर थीटा पचास जोटा कि बाहर तुम 23 आउ गए tan स्क्वायर 60 डिग्री tan आम जाने डायरेक्ट वैल्यू पुट करदे है तो ताले आमको पचार जहाँ tan स्क्वायर थीटा प्लस कॉट स्क्वायर थीटा बाहर 23 प्लस 2 tan स्क्वायर 60 डिग्री ताले tan 60 डिग्री तुम √3 tan 60 है तुम √3 स्क्वायर कले 3 हो इंटू 2 कले 6 हो 23 प्लस 6 29 ऑप्शन बी बुझिपार है तो यहाँ tan 60 तुम ये लिखिदे मु tan 60 है के √3 एटा स्क्वायर अच्छी स्क्वायर कले से 3 होगा 2 मल्टीप्लाई कले 6 होगा 29 आंसर ऑप्शन बी। तुम भलसे लिखिद मुझे कहीदू तुम जदि नोट कर मैंने भलसे जमी तुम जापर से लिख ए क्लास हैज 68 स्टूडेंट ऑन ए स्पेसिफिक डे ओनली 38 ऑफ द स्टूडेंट वर प्रेजेंट द नंबर ऑफ एब्सेंट ऑन द सेम डे वुड बी ताले 38 जदि प्रेजेंट अच्छा ताले एब्सेंट के 38 प्रेजेंट अच्छा एक रु 38 माइनस कले 5/8 एब्सेंट अच्छा 5/8 एब्सेंट अच्छा एब्सेंट केते जन 48 रो 5/8 8 8 सौ 48 6 30 30 जन एब्सेंट अच्छा ऑप्शन डी ठीक अच्छे। नेक्स्ट देखा द वैल्यू ऑफ 15 इंटू 14 माइनस 30 एति हम ताले आग मल्टीप्लाई हम 15 इंटू 14 15 इंटू 15 225 25 माइनस कले 15 माइनस कले 225 माइनस 15 कले के 210 एटा 210 माइनस 30 प्लस ये के 3 स्क्वायर है 9 प्लस 17 26 ओके तो ताले के 210 माइनस 4 206 ऑप्शन ए। तो एंगल ऑफ एलिवेशन ऑफ ए पोल फ्रॉम ए पॉइंट which is 20 meter away from the foot of the pole is 45 degree find the height of the pole एटा हाइट एटा पोलटा एंगल ऑफ एलिवेशन ऑफ ए पोल फ्रॉम ए पॉइंट which is 20 meter away from the foot of the pole माने पोल ठारू 20 मीटर अवे 20 मीटर डिस्टेंस रु गोटे एंगल होची सेटा एंगल ऑफ एलिवेशन केते डिग्री 45 डिग्री एटा 45 डिग्री देछि एटा एंगल ऑफ एलिवेशन हला तो ताले हाइट ऑफ द पोल पचार क्वेश्चन पिला माने ए पचार देख पिला माने कौन एटा 45 है ताले एटा तो 90 रहा हाइटा जोटा हाइटा फुट सहित से 90 डिग्री रहा ना ऊपर ताले के ऊपर ताले 45 हम कारण ट्रायंगल 3टा मिस 180 45 45 90 ताले 45 45 90 रो अपोजिट साइड मान को रेशियो सब 1 1 √2 रे रहइबो रेशियो कथा कहूँ साइड मान को रेशियो 45 45 90 रो अपोजिट साइड रेशियो 1 1 √2 रहइबो सब है तो ताले देछि 20 मीटर कोटा एटा 20 मीटर देछि एटा 20 ताले हाइटटा केते हबो हाइटटा भी सेम 20 हबो ऑप्शन ए हाइट हम 20 जदि हाइपोटेनस पचार ताले केते हबो 20 √2 हबो बुझिपाइल है तो 1 यूनिट है 20 एटा भी से 1 यूनिट हबो 20 ऑप्शन ए रेशियो रहइबो 1 1 √2 लिखि दउछ एठी 45 90 45 रेशियो रहइबो 1 1 √2 एटा 1
एटा 1 एटा √2 एति रेशियो रहबो। नेक्स्ट दिबा क्वेश्चन 15 मेल एम्प्लॉय or 20 female employee of a company can complete a project in 26 days. How many will 30 male employee and 12 female employee together take to complete the project? ताले क्वेश्चन देछि कोन तमरो 15 जन मेल अछंती और 20 फीमेल केते दिन काम करछंती 26 दिन रे पचाजी कोन 30 मेल एंड 12 फीमेल सेम काम को केते दिन रे करिवो ए क्वेश्चन देछि बुझ पाइलो 15 मैन और 20 फीमेल 26 दिन करछंती 30 मेल एंड 12 फीमेल केते दिन करिवो देखो जदि क्वेश्चन तमर एंड और देथिबो क्वेश्चन पिला माने ट्रिक हेले तार और तीनटा को मल्टीप्लाई कर दो फर्स्ट लाइन तीनटा को मल्टीप्लाई कर दबो केते हबो 15 * 20 * 26 आखि कान मुझे सब तक मल्टीप्लाई करदेव एटा इंटू एटा डिवाइड बाय करब क्रॉस प्रोडक्ट करब मेन को फीमेल सहित फीमेल को मेन सहित ताले एटा केतला 15 * 12 180 मझे प्लस दब 20 * 30 600 एति तार आंसर एति आंसर हम ताले केतला 15 * 20 * 26 डिवाइड बाय केतला 780 शून कटिगला 26 3 की 3 काटले 5 5 2 10 10 डेज सारे ऑप्शन बी 10 डेज बुझेला एंड और जो थिबो आखि कान मुझे तुम ए करबो। नेक्स्ट देखिबा द सम ऑफ टू नंबर इज 16 एंड देयर प्रोडक्ट इज 63 सम ऑफ देयर रेसिप्रोकल हम 16/63 डाइड करबा आंसर एटला हला केते सम हला 16 अछि 16 डिवाइड बाय 63 एतिकी आंसर हबो तमरो ऑप्शन डी केमिथला देखो सम ऑफ टू नंबर हला 16 ताले a + b हला तमरो 16 प्रोडक्ट दे 63 ताले ab हला 63 पचाची कोन सम ऑफ देयर रेसिप्रोकल माने नंबर दिटा गोटे a गोटे b तार रेसिप्रोकल सम केता 1/a + 1/b ए 50 क्वेश्चन तमर केता हो आर 1/a + 1/b कले एलसीएम जीवो b ऊपर जीवो b + a ए हबो तो ताल देखो तमर a + b 16 देछि एटाला 16 ए बी केते देछि देछि b 63 ताले मु से कथा कहली एमत क्वेश्चन थिले तमरे डाइड करबो 16/63 सम बाय प्रोडक्ट करले आंसर हो जीवो 16/63 ऑप्शन डी। नेक्स्ट चला क्वेश्चन 27% ऑफ 250 माइनस 0.02% ऑफ 1000 केता हो 27% ऑफ 250 27% ऑफ 250 माइनस 0.02% ऑफ 1000 ताले एटा हला केते 0.02 ऑफ 1000 काटा केते होची 25 काटले 4 10 2 रे काटले 2 रे काटले 5 135/2 एटा केतेला 3टा शून्य कटि गला केतेला माइनस 0.2 एटा काटले केतेला 135/2 200 को 12 214.5 67.5 माइनस 0.2 ताले केतेला 67.3 ऑप्शन सी। नेक्स्ट चलो क्वेश्चन ए बैंक प्रोवाइड ए लोन at the rate of 5% per annum to a trader on an amount of rupees 12,50,000 for 5 years. The simple interest to be paid is
ताले 12,50,000 देइछि लोन 5% रे 5 वर्ष पई ताले सिंपल इंटरेस्ट केते आसीबो सिंपल इंटरेस्ट केते आसीबो 5 5 25% आसीबो 5 5 25% आसीबो 25% माने 1/4 ताले 12,50,000 1/4 करला तम आंसर आसीबो 1/4 हैला तो ताले 1/4 माने 3 करला गोटे 1/3 1 4 को काटले 12 को के 3 हबो ऑप्शन एटा जण पड़ जाउछि देख 1250000 नल तुम पीटीआर पे 100 पकेब एका जिनस पीटीआर पे 100 पकई देले ए कटाड़ी कर केते होउछि हैला तो 25 के भूल कर दिल ना कौन ठीक अच्छे 2 शून्य कटिला 25 5 125 5 गुणिले 12 25 दुणे 50 12 60 2 62 2 रे नब 6 25 25 6 25 31 3125 आउ 2 0 ऑप्शन बी क्लियर समझ कर बुझी पार्छ ठीक से नेक्स्ट देखो PQRS is a cyclic trapezium whose PQ is parallel to RS and a PQ is diameter. PQ is the diameter of diameter. If angle QPR 40 degree then PSR केता हो ताल देखो cyclic trapezium cyclic माने तार quadrilateral चारटा जाक vertex सर्कल को टच करथिबो है तो एटा सर्कल देखो साइक्लिक ट्रापेजियम ट्रापेजियम को अपोजिट एटा होन छाड़ ट्रापेजियम अपोजिट साइड इक्वल एंड ट्रापेजियम अपोजिट साइड पैरेलल रहइबो अपोजिट साइड पैरेलल रहइबो ट्रापेजियम तो कहबा कोन अछि ट्रापेजियम PQRS PQ parallel to RS PQ parallel to RS देछि and PQ is the diameter देछि ना ताले PQ diameter मझिर रहबो ताले एटा सेंटर एटा PQ diameter RS है तो PQ parallel to RS and PQ diameter QPR 40 डिग्री QPR को गला QPR एटा 40 डिग्री PSR केता हो PSR केता हो ए एंगल केता हो पचाच एरे केता हो देखा देख तुम PQ है डायमीटर पे तुम जहाँ भी एंगल कर सब 90 डिग्री हम डायमीटर पे तुम जहाँ भी एंगल सब आण सब 90 डिग्री हम ताल देख ये जो एंगलटा 90 डिग्री हम
एटा डायमीटर ना, एटा डायमीटर। डायमीटर पे जहाँ एंगल करबा सब 90 डिग्री हम। डायमीटर पे ये एंगलटा गोटे होती है 90 डिग्री हम, ताले ये एंगलटा 90 डिग्री हम, एटा 90। ऊपर तुम कले भी से 90 डिग्री हम, एटा 90। ताले ट्रायंगल है पी क्यू आर ट्रायंगल अच्छी, पी क्यू आर ट्रायंगल सब तक एंगल मिसी 180 हम, गोटे 90 गोटे 40 केते 150 90 40 130 आउ रहा के 50, ताले एटा 50 डिग्री, एटा 50 डिग्री बुझिपाल। 40 देती 50 में बाहर कले 90। आउ गोटे देख जोटा साइक्लिक थी तार साइक्लिक जोड़ थी तार अपोजिट साइड सम 180 हम, साइकेल अपोजिट साइड सम 180 हम, अपोजिट एंगल सम 180 हम। एटा 50 हेल्ले ताले एटा केते हम 180 माइनस 50 130 एति है तो 130 ऑप्शन है। एटा सेंट्रल एंगल देख मैं कही दूची, एटा डायमीटर। डायमीटर में आम जहाँ एंगल नवा सबू 90 डिग्री हम, जो भी नौ डायमीटर पर सब 90 डिग्री हम। तो से यहाँ जो ना 90 डिग्री हम डायमीटर पर अच्छी 90 डिग्री, एटा 40 दे दी क्वेश्चन बाकी है 50। आउ ट्रापेजियम अपोजिट साइड अपोजिट एंगल मिसिक 180 हम है तो ताले से 50 है 30 सब ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन एटा तुम SW है पिला माने एटा समझते करिकी कमेंट जनइब, ठीक अच्छे एटा समझते कमेंट जनइब। तो क्लास होगला पिला 30 क्वेश्चन पूरा करदे, बहुत कम टाइम भी आम करदेचे। तो भलसे देखी न पिला माने, जदि तुम क्लास PDF चाहो टेलीग्राम जॉइन कर, से तुम PDF मिल जाव, ठीक अच्छे। टेलीग्राम लिंक मु कमेंट मेसेज कर देती, ठीक अच्छे। रखुची जो मैंने न्यू अच्छा पिला माने जो मैंने फास्ट टाइम देखुन से सब्सक्राइब करने, जमा भी भूल सब्सक्राइब करने को। रखुची, हैव ए नाइस डे।